जब आप अपनी उंगलियों की गांठें छटकाते हैं तो आपको लगता है कि यह आपकी हड्डियां आवाज कर रही हैं, लेकिन यह सच नहीं है। दरअसल हमारे जोड़ों में एक स्नेहक होता है जिसे सिनोवियल द्रव कहते हैं, जिसमें घुले हुए गैसें होती हैं, और जब आप अपनी उंगलियों को खींचते या मोड़ते हैं तो आप जोड़ों को अलग करते हैं, जिससे नकारात्मक दाब बनती है। यह दबाव तेजी से छोटे गैस के बुलबुले बनाता है जो अंततः फूटते हैं, जिससे पटाखे की आवाज होती है। एक बार जब आप एक जोड़ को छटकाते हैं तो बुलबुले को फिर से बनने में लगभग 20 मिनट लगते हैं, इसलिए आप तुरंत उसी अंगुली को नहीं छटका सकते।